एक पुराने मकान में बिल्ली माँ अपने 3 बच्चों मीठू, चीपू और मिन्नी के साथ रहती थी। एक दिन वो बोली, आज से तुम्हारी पढ़ाई शुरू। बिल्ली माँ ने एक किताब निकाली और कहा, आज पहला पाठ है सफाई और समझदारी। वो बच्चों को बताने लगी कि कैसे खाने से पहले हाथ पांव साफ करने चाहिए और कभी भी बिना सोचे बाहर नहीं जाना चाहिए। फिर उसने तीनों से पूछा, अगर दरवाजे पर कुत्ता हो तो क्या करोगे? मीठू बोला, लड्ढूंगा। चीपू बोला, भाग जाऊंगा। मिन्नी बोली, चुपचाप खिड़की से देखूंगी और तब फैसला करूंगी। बिल्ली मां मुस्कुराई और बोली, शाबाश मिन्नी, यही होती है समझदारी। सीख, ताकत से नहीं, अक्ल से काम लेना चाहिए।